इन 4 चीज़ों से इतनी खतरनाक बीमारी का इलाज कर सकते हैं आप, वो भी घर बैठे। दोस्तों वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। हेलो एवरीवन, सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल, आदाब। कैसे हो आप सब? दुआ करता हूँ सब ठीक होंगे। दोस्तों मैं आपको आज ऐसी दवा बना के बताने वाला हूँ जिससे आपको ऐसा फ़ायदा होगा कि आप याद करेंगे कि ये बीमारी हमको इतने साल से थी, इतने महीने से थी, इतनी जल्दी कैसे ठीक हो गई। तो दोस्तों आप तो जानते हैं कि घर में हमारे मसाले सब होते हैं, उन मसालों में बहुत राज छुपा हुआ है। वो एक रामबाण इलाज होता है, देसी नुस्खा। हमेशा देसी नुस्खा जो होता है वो कभी भी फेल नहीं होता है, ये आप बेहतर जानते हैं। क्योंकि मेडिसिन जो होती है, मेडिकल मेडिसिन, इंग्लिश दवाइयाँ, वो तुरंत हमको असर करती है, लेकिन ये जो दवा है ये थोड़ा टाइम लेती है, लेकिन ये जड़ से बीमारी को ख़त्म कर देती है। तो दोस्तों उसके लिए क्या करना है, जैसे आपको खांसी होती है, खांसी पुरानी खांसी है, छाती में बलगम जमा हुआ है, सांस लेने में तकलीफ़ होती है, कफ नहीं आता है, इन सब बीमारियों का एक इलाज है ये रामबाण इलाज, जो आपको मैं आज बता रहा हूँ। ऐसा इलाज कि आप एक बार कर लेंगे तो आप मुझे याद करेंगे कि वाकई में भाई ने ये बीमारी का परफेक्ट इलाज बताया। उसके लिए आपको लेना क्या है? उसके लिए आपको लेना है ये लो, जो आप देख रहे हैं ये क्या है, आप जानते हैं क्या है ये चीज़, लौंग है। और दूसरी बात ये है काली मिर्च, देख रहे हैं आप, ये काली मिर्च है, और ये है अदरक। इन 3 चीज़ों को हम मिक्स करेंगे, लेकिन कैसे करेंगे इसके लिए हमको चाहिए ये इमाम दस्ता, ठीक है। अगर आपके पास चीनी का है तो आप उसमें भी कूट सकते हैं, लोहे का है, एल्यूमिनियम का है, उसमें भी कूट सकते हैं, ठीक है। जैसे चीनी का मेरा कहने का मतलब है पत्थर का, उसमें भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों पहले क्या करना है आपको, ये जो लौंग होता है कितना लेना है लौंग, जैसे ये काली मिर्ची है, काली मिर्ची लेना है 3 हिस्सा और लौंग लेना है 1 हिस्सा। यानी जैसे कि ये लौंग इतना हो गया और ये काली मिर्ची इतनी हो गई, ये नहीं लेना है, ठीक है। लौंग कम लेना है, काली मिर्च 3 हिस्सा लेना है, लौंग 1 हिस्सा लेना है, और अदरक लेना है। जब एक बार अगर आप दवा बनाते हैं तो उसमें अदरक आपको, ये अदरक इस दवा में बराबर है, थोड़ा सा कम भी चलेगा, मुश्किल नहीं है। तो ठीक है, ये 3 चीज़ें आपको लेनी है। अब इसमें बनाना कैसे, पहले आपको क्या करना है, ये जो लौंग है ये लौंग लेना है और इसको फ्राईदान में या तवे में इसको सेक लेना है। सेकना है, जलाना नहीं है, सिकाई करना है। सिकाई कैसे करना है मैं दिखा देता हूँ आपको, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों मैं अब आपको बता रहा हूँ लौंग को आपको कितना सिकाई करना है, तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं, दवा इसकी बना सकते हैं, ठीक है। फ्लेम मैंने चालू कर दिया है, फ्लेम को लो रखना है, तेज़ नहीं रखना है गैस फ्लेम को, और इसको ऐसे हिलाते रहना है धीरे धीरे, ठीक है। लौंग को ऐसे हिलाते रहना है ताकि कोई भी लौंग जले ना, इसको ऐसे हिलाते हिलाते उसकी सिकाई करनी है। जलना नहीं चाहिए दोस्तों, ये ध्यान रखना है आपको, लौंग जलना नहीं चाहिए। जल गया तो फिर उसकी ताकत ख़त्म हो जाती है लौंग की, ठीक है। ऐसे हमको लो फ्लेम में धीरे धीरे इसको सेकना है। अब देख सकते हो आप, धीरे धीरे इनका कलर चेंज हो रहा है, ठीक है। जल्दी जल्दी हिलाना है ताकि ये जले ना। तो ये लौंग हमारा सीख चुका है, अब इससे ज़्यादा हमको इसकी सिकाई नहीं करनी है, अगर ज़्यादा सिकाई करेंगे तो ये जल जाएगा। तो हम गैस फ्लेम बंद कर देते हैं, और ये हमारा लौंग सीख के तैयार हो चुका है कंप्लीट, ठीक है दोस्तों। अब हम लौंग को इस इमाम दस्ते में डाल देंगे और इसको कूटना है, ठीक है दोस्तों। अब इसको ऐसे कूटना है बढ़िया, और ये पाउडर हो जाए, इतना कूटना है। ऐसे इसको कूटते रहना है धीरे धीरे आराम से, ताकि बाहर ना निकले।
तो अच्छा पाउडर बन जाएगा ये। तो दोस्तों ये हमारा लौंग का पाउडर तैयार हो चुका है, आप देख सकते हो। अब ऐसे ही हमको काली मिर्च कूटना है। काली मिर्च को न सेकना है, न जलाना है, कुछ नहीं करना है। अदरक को छील लेना है। और चौथी जो चीज़ मिलानी है वो मैं आपको लास्ट में बता रहा हूँ। इससे पहले आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, ताकि आपको नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए और आप कई बीमारी से छुटकारा पा सकें। आपको कोई भी बीमारी है तो उसका आप कमेंट करके पूछ सकते हैं मेरे से, कोई मुश्किल नहीं है। ठीक है दोस्तों ये हमारी दवा तैयार हो चुकी है। अब हम इसको इसमें ऐड करेंगे। ये है गुड़। आप तो जानते हैं गुड़ में कितनी ताकत है और कितना फ़ायदेमंद होता है। तो ये गुड़ इसमें मिलाया जाएगा। अगर आपके पास गुड़ नहीं है तो सबसे बेहतर है आप उसमें शहद मिला लो, और शहद इतना ही मिलाना है कि उसकी ओनली गोली बन जाए। जैसे हम कंचा खेलते हैं वैसी गोली बन जाए, और उस गोली को सबको बना के पूरा, अगर गोली नहीं बना सकते तो इन सबको मिक्स करके इसको भी पीसना है, कूटना है उनको भी, और इन सबको पीस तो गया है। अब इनको सबको मिक्स करके और एक गुड़ को कूट के इसमें मिला देना है। अगर गुड़ नहीं है आपके पास में तो आप शहद मिला सकते हैं, और शहद इतना सा मिलाना है ताकि वो ज़्यादा लूज ना हो, टाइट रहे। जैसे ये अदरक है ऐसा इतना ही रहे। तो आपको रात में क्या करना है, ऐसा इतना सा सब मिक्स मिलाने के बाद में इतना सा अपने दांतों के नीचे, दाढ़ के नीचे साइड में, गले में जो गाल के नीचे जो साइड होती है उसमें इतना सा रखना है। और ये आपको रखना है, जैसे किसी की लंबी बीमारी है, ज़्यादा दिनों की बीमारी है तो उसको 15 दिन, किसी को महीना। और जिसकी नई बीमारी है, खांसी आती है, बलगम नहीं आता है, छाती में बलगम जमा हुआ है, सांस लेने में तकलीफ़ है, तो उन चीज़ों के लिए ये आप इतनी सी दवा रात में लेके अपने मुंह में रख के सो जाए, और उसको रात भर चूसते रहे अंदर ही अंदर, निकालना नहीं है। खाना खाने के बाद सोने के टाइम पे लेना है। एक गोली डेली लेना है, इतना सा गोली डेली लेना है और सो जाना है। सोने के टाइम पे उसको चूसते रहेंगे। सुबह में जब आप उठे तो उसको निकाल सकते हो, फेंक सकते हो, उससे कोई मतलब नहीं है। लेकिन गुड़ से बेहतर रहेगा शहद खानी। अगर आपके घर में शहद है, हानि है, तो आप उसमें मिला सकते हैं। इन सबको मिक्स करना है ऐसे। ये सब मिक्स, ये काली मिर्ची थी, ये लौंग है, और इनका सबका पाउडर ये मिल चुका है इसमें। ठीक है, अब हम इसको ऐसे सबको मिलाने के बावजूद में ऐसे इसकी सब मिल जाए, मिक्स अच्छा हो जाए, ऐसे गोली बना के एक अपने जबड़े में रखना है रात में सोने के टाइम। ठीक है दोस्तों, मैं इसको मिला देता हूँ सबको अच्छे से, फिर बताता हूँ आपको। ये मैंने मिला दिया है अच्छे से। देखो अभी ये बुरबुरा हो रहा है, तो हम इसमें अभी इन्हें जो है शहद ऐड कर देंगे या गुड़ ऐड कर देंगे, तो ये बढ़िया ऐसे जम जाएगा और ऐसे गोली बन जाएगी इसकी। ठीक है दोस्तों, देख सकते हो आप, ये भी बिखर रहा है, लेकिन शहद मिलाने के बाद में ये लूज हो जाएगा थोड़ा। तो आपको इतना सा रात में लेना है। अब इन सब जब ये मिल जाए तो इसको किसी भी प्लास्टिक के डब्बे में ऐड करके आप फ्रिज में रख सकते हैं। फिर और रात में सोने के टाइम पे एक गोली आप इसकी बना के मुंह में रखना है, आपको चूसना है रात भर। आपकी गारंटी देता हूँ, आपके सीने में जितना भी बलगम जमा हुआ है, खांसी आती है, सीना एकदम साफ हो जाएगा आपका। बहुत ज़बरदस्त दवाई यूज करेंगे तब आपको पता लगेगा, आप मुझे याद करेंगे दोस्तों। ठीक है दोस्तों, ये देखिए ये कंप्लीट हो चुका है। इतना सा आपको मुंह में रख के सोना है, बस आपकी सारी बीमारी ख़त्म हो जाएगी धीरे धीरे। तो दोस्तों मैंने वो दवा पूरा इस डिब्बे में ऐड कर दिया है। अब इसमें से आप रोज़ डेली एक गोली निकाल के खा सकते हो, और उसको ढक्कन लगा के फ्रिज में रख दीजिए। डेली आपको एक गोली खानी है। रात में खाना खाने के बाद सोने के टाइम पे पानी वानी नहीं पीना है। इसको लेने के बाद में, मुंह में रखने के बाद में पानी बिल्कुल नहीं पीना है।